हेलो फ्रेंड्स एंड अनदर वीडियोस। इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस साउंड इफ़ेक्ट्स बताऊंगा जो यूट्यूब पे यूज़ होते हैं, जिनको आप यूज़ करके अपने वीडियो को ज़्यादा अट्रैक्टिव इंटरेस्टिंग बनाने वाले हो और अट्रैक्टिव बनाने वाले हो विदाउट कॉपीराइट। तो आप भी जो है वो इस वीडियो को लास्ट तक, इन तमाम साउंडों की जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं आपको देने वाला हूँ, कहाँ से ये आप लोगों ने डाउनलोड करना है इस वीडियो के लिंक में तो आपको डिस्क्रिप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप वीडियो देखें तो जो आपको साउंड चाहिए उसको आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद जो है वो एंड में मैं आपको बताऊंगा कि इन लोगों को, इन साउंड्स को कहाँ से आपने डाउनलोडिंग करना है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो के एंड में मैं आपको पूरा लिंक बताऊंगा जिसके ज़रिए आप जो है वो वीडियो को आसानी से जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो चलते हैं वीडियो पे। तो अब हमने सारे इफ़ेक्ट जो है वो साउंड्स चला दिए हैं। अब इनमें से आपको कौन सा साउंड सबसे ज़्यादा अच्छा लगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो अब चलते हैं डाउनलोड इसको साउंड को कैसे करना है। तो आपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आवर इफेक्टेड वीडियो एक डाली हुई होगी मैंने, उस पर आपने क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद जब उस वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको वहाँ पर मिलेगा साउंड इफ़ेक्ट के नाम से एक लिंक। उसको क्लिक करके वहाँ से आप आसानी से अपने पसंदीदा जो आपने लिखा हुआ होगा या तमाम जो है वो साउंड्स वहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो सबसे अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि अच्छे से अच्छे वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँ।